हाय फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? आई होप आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। आज मैं जिस मेडिसिन का रिव्यू करने जा रहा हूं, यह एक खांसी और सर्दी के लिए बच्चों का सायरप है। बहुत छोटे बच्चों में यानी न्यूनेट्स में भी इस मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है, परंतु यह उनके लिए सायरप में न होकर ड्रॉप के रूप में उपलब्ध होती है। रिव्यू को करूं स्टार्ट, इसके पहले करूंगा आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिल जाएं और आप मेरा कोई भी वीडियो को मिस ना करें। तो समय ख़राब ना करते हुए जल्दी से रिव्यू स्टार्ट करते हैं। जैसे सामने स्क्रीन पर लीफलेट आप देख पा रहे हैं, नो ब्लॉक सायरप एंड नो ब्लॉक ड्रॉप्स। इसमें कंटेंट की बात कर लेते हैं। नो ब्लॉक सायरप जो है उसमें पैरासीटामोल 125 mg प्लस क्लोरफेनरामाइन मेलेट 1 mg प्लस फेनेलेफ्रिन 5 mg प्लस सोडियम साइट्रेट 60 mg पर 5 ml की कंटेनिंग में है, यानी प्रति 5 ml में ये कंटेंट है। अब बात करते हैं ड्रॉप्स की, यानी नियोनेट्स छोटे बच्चों में दिए जाने वाले ड्रॉप्स की। तो इसमें पैरासीटामोल 125 mg, क्लोरफेनरामाइन मेलेट 1 mg प्लस फेनेलेफ्रिन 2.5 mg प्रति ml यानी ड्रॉपर डिज़ाइन में है। इसके अगर प्राइस की बात करें तो सायरप का जो प्राइस है वो 43.50 रुपीज़ पर पैक है और ड्रॉप की अगर बात करें तो 42 रुपीज़ पर पैक है। अब बात करते हैं इसके उपयोग की। तो जैसे कंटेंट से ही आप देख पा रहे हैं, पैरासीटामोल यानी बुखार के लिए, क्लोरफेनरामाइन मेलेट एवं फेनिलेफ्रिन खांसी के लिए और सोडियम साइट्रेट सर्दी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, तीनों कंटेंट यानी सर्दी, बुखार और खांसी तीनों के लिए यह हेल्पफुल है। इसमें लीफलेट में लिखा भी हुआ है इन कोल्ड एंड कंजेशन। कंजेशन का मीन्स है जो फेफड़े का कंजेशन होता है, यानी जब फेफड़े में बलगम भर जाता है तो सांस लेने में बच्चों को दिक्कत होती है। छोटे बच्चे चूँकि खखार नहीं सकते, खांसी नहीं कर सकते और अंदर का कफ बाहर नहीं निकाल सकते, इसलिए उनके अंदर का कफ की मात्रा ज़्यादा हो जाती है। इस स्थिति में सांस लेने में जो कमी होती है, सांस लेने में जो परेशानी होती है, उसी को कंजेशन कहा जाता है। एवं कोल्ड यानी सर्दी, अतः आप समझ पा रहे हैं सर्दी, जुकाम और खांसी में इस मेडिसिन का इस्तेमाल किया जा सकता है। यह एक बहुत अच्छी मेडिसिन है और पूर्ण रूप से इसका इस्तेमाल किया जा सकता है, पर सेल्फ मेडिकेशन ना करें, डॉक्टर से एडवाइस लें। डॉक्टर के एडवाइस के बाद ही मेडिसिन का इस्तेमाल करें तो यह आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। सेल्फ मेडिकेशन हार्मफुल हो सकता है और बच्चों के मामले में यह विशेष रूप से हार्मफुल हो सकता है, इसलिए डॉक्टर की एडवाइस लें, उसके बाद ही मेडिसिन का इस्तेमाल करें। कभी कभी सर्दी जुकाम बैक्टीरियल प्रभाव वाली भी होती है, इसीलिए बिना एंटीबायोटिक के आराम नहीं मिलेगा। इसलिए सिर्फ इस मेडिसिन को इस्तेमाल करने से कभी कभी आराम नहीं भी मिल सकता है, इसलिए डॉक्टर से प्रिस्क्रिप्शन बहुत अनिवार्य है। दोस्तों, इस छोटे से वीडियो में बस इतना ही है। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल को प्रमोट करने में प्लीज़ हेल्प करें। इस वीडियो में बस इतना ही है। जय हिंद।